दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल यानी बालाजी स्टडी क्लासेस में। दोस्तों, आज हम आपके लिए कार्बनिक रसायन का पार्ट 2 लेकर आए हैं। इससे पहले मैंने पार्ट 1 अपलोड कर दिया है। ठीक है दोस्तों, 3 से 4 पार्ट रहेंगे जिसमें हम लोग सारे क्वेश्चन कवर अप कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, और अगर ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, जीवन शक्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन किस रसायनज्ञ ने किया? जीवन शक्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन किस रसायनज्ञ ने किया? दोस्तों 4 ऑप्शन है। तो दोस्तों मैं इसका आंसर बताऊंगा सीधे। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वर्जीलियस ने। जीवन शक्ति के सिद्धांत का जो प्रतिपादन जो किया है वो वर्जीलियस ने किया है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया पहला कार्बनिक यौगिक था। प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया पहला कार्बनिक यौगिक था। 4 ऑप्शन है दोस्तों। तो वो जो यौगिक था दोस्तों वो यूरिया थी, ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न कह रहा है, प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। अगला प्रश्न कह रहा है, प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। तो दोस्तों कौन सा वो यौगिक है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी सेलुलोज। ठीक है दोस्तों, सेलुलोज जो है ये प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। ठीक है दोस्तों, अब बात करें अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहा है, निम्न में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिकों में मिलता है? निम्न में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिकों में मिलता है? तो दोस्तों कार्बन की बात कर रहे हैं तो दोस्तों कार्बन जो है ऑप्शन डी, तो ये सभी में पाया जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मतलब सभी कार्बनिक यौगिकों में मतलब अगर इनकी उपस्थिति मान लिया 0% है या 2% है या 1% है, मतलब उपस्थिति होती है इनकी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है, कपूर को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है? कपूर को इंग्लिश में कैम्फर बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, कपूर को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है? तो दोस्तों 4 ऑप्शन है। तो दोस्तों शुद्ध करने की बात कर रहा है तो वो शुद्ध जो किया जाता है वो ऊर्ध्वपातन द्वारा किया जाता है, ऊर्ध्वपातन। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। कपूर को शुद्ध जो किया जाता है वो ऊर्ध्वपातन विधि द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, एनिलीन के शुद्धिकरण के लिए किस विधि का उपयोग होता है? क्वेश्चन नंबर 6 कह रहा है, एनिलीन के शुद्धिकरण के लिए किस विधि का उपयोग होता है? तो किस विधि का उपयोग होता है? 4 ऑप्शन है, तो आप लोग आंसर बता सकते हैं। तो मैं बताता हूँ इसका आंसर। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। इसका आंसर आपको पता ही होगा, आंसर बी यानी भाप स्तरण द्वारा। जो एनिलीन के शुद्धिकरण के लिए किस विधि का उपयोग होता है? भाप स्तरण विधि द्वारा, भाप स्तरण की विधि के द्वारा शुद्धिकरण किया जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। अगर कहीं मैं बोलने में हिचकता हूँ तो आप लोग माइंड मत करिएगा, इसके नोट्स बनाते चलिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने लिए हुए हैं। अगला प्रश्न कह रहा है, कार्बनिक यौगिक यानी CH3COOH IUPAC पद्धति में नाम क्या है? मतलब कार्बनिक यौगिक CH3OH तो कोई सूत्र दे रखा है CH3OH का IUPAC पद्धति में नाम क्या है दोस्तों? तो अधिकतर लोग बताएंगे मेथिल अल्कोहल। दोस्तों मेथिल अल्कोहल कह सकते हैं, लेकिन IUPAC पद्धति में इसका नाम पूछना बता रहा है तो IUPAC पद्धति में नाम इसका मेथेनॉल होता है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी यानी मेथेनॉल। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ समझ में आया होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एथिलीन का IUPAC नाम है। एथिलीन का IUPAC नाम है, तो क्या IUPAC नाम है दोस्तों? एथीन में इसका IUPAC एथिलीन का नाम है दोस्तों। ठीक है दोस्तों,
आप लोग इसको नोट्स बनाते चलिएगा, वीडियो पॉज कर लिएगा, नोट मतलब आप ऐसे लिखिए, क्वेश्चन फिर आंसर ऐसे लिखते चलिएगा। ठीक, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है एसिटिलीन का आईयूपीएसी नाम क्या है। एसिटिलीन का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो क्या है दोस्तों? तो एसिटिलीन का जो आईयूपीएसी नाम है वो एथाइन है, एथाइन। ठीक है दोस्तों, एथाइन, ऑप्शन ए इसका आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं। आईयूपीएसी प्रणाली के अनुसार C2H5OH का नाम है। आईयूपीएसी प्रणाली के अनुसार C2H5OH का नाम है। तो दोस्तों अधिकतर लोग C2H5OH एथिल अल्कोहल कहेंगे। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा इथेनॉल। ठीक है दोस्तों, एथेनॉल। CH3OH का होगा मेथेनॉल, C2H5OH का जो होगा वो एथेनॉल होगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या? अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। क्लोरोफॉर्म का आईयूपीएसी नाम है। क्लोरोफॉर्म का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो दोस्तों आप लोग बता सकते हैं इसका आंसर। तो दोस्तों क्लोरोफॉर्म का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो इसका है ट्राइक्लोरोमेथेन, ट्राइक्लोरोमेथेन, मीथेन। ठीक है दोस्तों, क्लोरोफॉर्म का जो आईयूपीएसी नाम है ट्राइक्लोरोमीथेन। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है क्लोरल का आईयूपीएसी नाम है। क्लोरल का आईयूपीएसी नाम है, वो नाम क्या है दोस्तों? तो 4 ऑप्शन है, तो मैं इसका आंसर बताता हूँ दोस्तों। इसका आंसर हो जाएगा ट्राइक्लोरोएथेनॉल, ट्राइक्लोरोएथेनॉल। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और बगल वाले बेल आइकन को प्रेस कर दिए, जो आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है निम्न में से कौन कार्बनिक यौगिक है? निम्न में से कौन कार्बनिक यौगिक है? तो दोस्तों 4 ऑप्शन है। तो जो कार्बनिक यौगिक है वो दोस्तों वो क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म जो है ये कार्बनिक यौगिक है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है फिनाल एक है, यौगिक है। फिनाल एक क्या है दोस्तों? तो दोस्तों फिनाल क्या है आपको ये बताना है। तो दोस्तों जो फिनाल है वो एरोमेटिक यौगिक है, एरोमेटिक यौगिक है, क्योंकि इसमें ये कास्टिक सोडा इसमें ज़्यादा पाया जाता है, क्योंकि फिनाल एक एरोमेटिक यौगिक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है अल्कोहल में पाया जाने वाला अभिक्रियाशील मूलक है। अल्कोहल में पाया जाने वाला अभिक्रियाशील मूलक है, तो वो क्या मूलक है दोस्तों? तो दोस्तों अल्कोहल में, क्योंकि अल्कोहल को OH से दर्शाते हैं तो सिंगल बॉन्ड OH, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अल्कोहल में पाया जाना अभिक्रियाशील जो मूलक है वो सिंगल बॉन्ड OH यानी अल्कोहल का सिंबल है। अगला प्रश्न कह रहा है एल्डिहाइड में पाया जाने वाला अभिक्रियाशील मूलक है। तो दोस्तों एल्डिहाइड में लास्ट में COOH लगाते हैं, CHO लगाते हैं, और एसिटिक एसिड में CH3COH लगाते हैं, क्योंकि उसका सूत्र में होता है दोस्तों। तो इसका सिंगल बॉन्ड CHO आ जाएगा इसका आंसर। ठीक है दोस्तों, एल्डिहाइड का जो फॉर्मूला में सिंगल बॉन्ड CHO। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कीटोन में कौन सा अक्रियशील मूलक उपस्थित रहता है? तो कीटोन में कौन सा दोस्तों रहता है अभिक्रियाशील मूलक? तो वो दोस्तों रहता है C=O, कीटोन C=O। ठीक है दोस्तों, बराबर नहीं, आप डबल बॉन्ड बोल सकते हैं दोस्तों। ठीक है, डबल बॉन्ड O।
आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कार्बोक्सिलिक अम्ल में उपस्थिति अभिक्रियाशील मूलक है। तो दोस्तों क्या मूलक है आपको ये बताना है। तो दोस्तों आपको ये बताना है। तो दोस्तों कार्बोक्सिलिक अम्ल में उपस्थिति अभिक्रियाशील मूलक जो है वो है COOH। ठीक है दोस्तों, क्योंकि इसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है एल्डिहाइड, दूसरा होता है कीटोन। ठीक है दोस्तों, सिंगल बॉन्ड COOH। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। इस अंतिम प्रश्न है दोस्तों। तो दोस्तों हम बात करें क्वेश्चन नंबर 19 की। 19वां प्रश्न कह रहा है कार्बनिक यौगिक को रासायनिक गुण प्रदान करने वाला समूह। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया है। कार्बनिक यौगिक को रासायनिक गुण प्रदान करने वाला समूह कहलाता है। तो दोस्तों क्या कहलाता है आपको ये बताना है। 4 ऑप्शन है। तो वो जो समूह कहलाता है वो क्रियाशील समूह कहलाता है। क्रियाशील समूह कहलाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है सजातीय श्रेणी का कोई भी सदस्य अपने से अगले तथा पिछले सदस्य के अणुसूत्र में कितना अंतर दिखलाता है। दोस्तों ये दिखलाता लिखा है, दिखलाता है। ठीक है दोस्तों, सजातीय श्रेणी का कोई भी सदस्य अपने से अगले तथा पिछले सदस्य के अणुसूत्र में कितना अंतर दिखाता है। तो दोस्तों आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करके बताना है। ठीक है दोस्तों, 4 ऑप्शन है। चलिए अच्छा मैं बता ही देता हूँ इसका आंसर। तो इसका आंसर होगा CH2 का अंतर दोस्तों दिखाता है। ठीक है दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, यानी बालाजी स्टडी क्लासेस को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। दोस्तों हैंडली मेड नोट्स प्रोवाइड करा रहा हूँ आप लोगों को, जो आने वाले एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब अगला वीडियो रहेगी वो जीव विज्ञान पर रहेगी, और इसके बाद फिर मैं कार्बनिक रसायन पर और भी वीडियो बनाऊंगा। फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और बालाजी स्टडी क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।